हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी में वे के इस यूट्यूब चैनल पर। जो JIT 939 का टाइपिंग टेस्ट जो कि 22 अगस्त से शुरू होना था, उसके लिए रोल नंबर वाइज जो है टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल आउट कर दिया गया है, जिसमें कि आपका डेट भी बताई गई है और आपका टाइम जब आपका टाइपिंग टेस्ट होना है। तो आपके सामने आप ये लिस्ट देख सकते हैं और ये आज ही लिस्ट 10 अगस्त 2022 को आउट की गई है। तो इसमें अगर आप अपना नाम चेक कर सकते हैं और इसका जो लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप अपना नाम भी इसमें चेक कर सकते हैं। और टोटल कैंडिडेट्स तो आपको पता ही होंगे, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 2989 जो है टोटल कैंडिडेट्स टाइपिंग के लिए बुलाए गए हैं, क्योंकि इसमें जो सीट्स थी जो अब 295 बची थी, तो 10 टाइम्स कैंडिडेट बुलाए जाते हैं, तो 2950 बनने थे। लेकिन लास्ट में जो कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं, लास्ट जो कट ऑफ मार्क्स होता है, तो उस हिसाब से 2989 कैंडिडेट्स बनते हैं। तो लगभग ये जो टाइपिंग है 9 सितंबर तक चलनी है। तो आप अपना शेड्यूल जो है इसमें चेक कर सकते हैं। तो यही थी इसके रिलेटेड छोटी सी वीडियो। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।